2 साल बाद कांवड़ यात्रा प्रारंभ हुई है। कांवड़ियां जल लेकर हरिद्वार ऋषिकेश से आएंगे। गाजियाबाद साहिबाबाद मेन शामपाक के बाजार में सीएम योगी की बुलडोजर की टी शर्ट द कश्मीर फाइल्स धारा 370 को लेकर जो मूवी आई थी उसकी टी शर्ट भी बाजारों में देखने को मिल रही हैं। वहीं व्यापारियों ने बताया कि इन टी शर्ट की बहुत ही धूम है, लोग इसे खरीद रहे हैं। बुलडोजर बाबा की डिमांड हर जगह है। कनाडा की संसद तक बुलडोजर बाबा की डिमांड है। राजस्थान वाले भी बुलडोजर बाबा की डिमांड कर रहे हैं। इतनी है कि 500 टी शर्ट की डिमांड लेने जाओ तो सिर्फ 200 टी शर्ट ही मिल पा रही हैं। स्टॉक खत्म हुआ जा रहा है। युवाओं में भी बुलडोजर बाबा की टी शर्ट और कश्मीर फाइल्स की टी शर्ट खरीदने को लेकर उत्साह बना हुआ है। सड़कों पर कांवड़ियां जल्द ही बुलडोजर बाबा की टी शर्ट पहने दिखाई देंगे। डिमांड है इस बार योगी और बुलडोजर बाबा की। योगी और बुलडोजर बाबा की इतनी डिमांड है कि क्षेत्र का कोई भी बड़े से बड़ा व्यापारी इस डिमांड को पूरी नहीं कर पाएगा। अगर 500 टी शर्ट लेने जाएंगे तो हम 200 मिलेंगे बाजार में, और 200 भी 10 दुकानों में ढूंढनी पड़ रही है, इतनी डिमांड है। अच्छा, और किस तरह के प्रिंट हैं? देखो इसके बाद जो है बहुत प्रिंट आए हैं। द कश्मीर फाइल है, बुलडोजर बाबा हैं, राम मंदिर के उपलक्ष्य में है, ओम नमः शिवाय है, जोगी बाबा हैं, मोदी जी भी हैं, बहुत सारी प्रिंट आए हैं। बुलडोजर बाबा तो पूरे दुनिया में धूम है, कनाडा तक डिमांड है। राजस्थान वाले कह रहे कुछ दिन के लिए बुलडोजर बाबा हमें दे दो। और लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें वेलकम इंडिया न्यूज चैनल।